बिहार के सहदेई बुजुर्ग में बड़ा ट्रेन हादसा हुआ है। सहदेई बुजुर्ग में जोगबनी आनंद विहार टर्मिनल सीमांचल एक्सप्रेस के 11 कोच पटरी से उतर गए हैं। इनमें से 3 कोच पूरी तरह पलट गए हैं। इस हादसे में अब तक 7 यात्रियों की मौत की पुष्टि हुई है, जबकि 29 लोगों के घायल होने की खबर है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हादसे पर दुख जाहिर किया है। वहीं हादसे की वजह पटरी टूटी होना बताया जा रहा है। बेगूसराय ग्रामीणों ने प्रशासन पर पथराव किया है। रेलवे ने इस पूरे हादसे पर मुआवजे का ऐलान किया है। मृतकों के परिजनों को 5 लाख रुपए और गंभीर रूप से घायलों को 1 लाख मुआवजे का रेलवे ने ऐलान किया है। वहीं रेलवे ने जांच के आदेश भी दे दिए हैं। रेलवे के मुताबिक प्रभावित यात्रियों के लिए अभी आवश्यक व्यवस्थाएं की जा रही है। बताया जा रहा है कि यह हादसा करीब 3:58 पर हुआ। यह ट्रेन जोगबनी से दिल्ली आ रही थी। घटनास्थल पर राहत और बचाव कार्य जारी है। एनडीआरएफ की टीम और रेलवे के आला अधिकारी भी घटनास्थल पर मौजूद हैं। जो बड़ी जानकारी सामने आ रही है उसके मुताबिक रेलवे की पटरी टूटी हुई मिली है, लेकिन अभी तक हादसे की वजह पूरी तरह साफ नहीं हो पाई है। हादसे में घायल कई लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। इस हादसे के वक्त अंधेरा था, जिसके चलते हादसे के काफी देर बाद राहत और बचाव कार्य शुरू हो पाया। पटरी की हालत देखी ना। वहीं रेल मंत्री पीयूष गोयल ने भी ट्वीट कर इस हादसे की जानकारी दी है। उन्होंने ट्वीट किया कि बिहार के सहदेई बुजुर्ग में जोगबनी आनंद विहार टर्मिनल सीमांचल एक्सप्रेस के 9 कोच पटरी से उतर गए हैं। घटनास्थल पर राहत और बचाव कार्य जारी है। उन्होंने ट्रेन हादसे के बाद रेलवे द्वारा जारी हेल्पलाइन नंबरों को ट्वीट किया है। रेलवे हेल्पलाइन सोनपुर 061 हाईवे 22164, हाजीपुर 062242722230, बरौनी 0627923222, पटना में हेल्पलाइन नंबर 06122202290 और 06122202291, रेलवे नंबर 025832888। पटरी की हालत देखी ना। अरे